सपना में जागे, तब शुभ आशीष मांगे, गाए तब जय गाथा, जन गण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता, जय हे जय हे जय हे जय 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 हे। And with this I am extremely thankful to the organizing committee, the District Litigation Office, Kargil, who has organized this one-day seminar on positive and negative impacts of social media. Now I request all of you for your kind cooperation throughout the event and making it a grand success. With this, may I request respected Mr. Zahid Hussain, sir, to please come over, come and take for your welcome note. So please come and take over. I'm very privileged to have the pleasant chance of welcoming the distinguished gathering for this seminar meet on the topic social media and its impact in positive and negative aspects. Social media is a platform for people to discuss their issues and opinions. Social media platforms like Facebook, Instagram, Twitter and WhatsApp are gaining importance these days as these are connecting people worldwide with just a click of a button. The users are from new teen to young adults. The young population are more prone to the negative aspects of social media. And therefore, this demand to create the real picture of virtual world for the greater awareness of the youth as the direction of the culture and country is decided by the direction taken by the youth of that culture and country. Through this realization, District Litigation Office Kargil organizing a day-long seminar on social media and its impact. On behalf of District Litigation Office Kargil, I warmly and respectfully welcome our chief guest, the worthy Deputy Commissioner Kargil, who in spite of his busy schedule, managed time to spare with us to grace the occasion. We are indeed grateful for graciously and readily accepting our invitation. Thank you, sir. My word of welcome goes next to our distinguished guest, media fraternity, and especially to the vibrant students of this college. Actual gratitude to the chief guest of today's event, Mr. Santosh Sukhdev sir, District Magistrate Kargil, guest of honor, our esteemed principal ma'am, Dr. Amina Kari, special guest, SDM Dras, Anwar Hussain sir, other dignitaries, and everyone present over here. My name is Fatima and I am very honored and privileged that I have got the chance to speak in favor of the motion on the topic social media. Social media has become a modern mean of communication that has gained popularity in the modern time. So talking about its advantage and disadvantage has always been a topic of discussion for all of us. To begin with, the role of social media in education. No doubt, social media is playing a vital role in education, especially in this pandemic situation where everything has messed up. But the students are in contact with their teacher, they are in touch with their studies only and only because of social media. We all are well aware of the fact that there was a moment when people used to write letters and they have to wait for months for a single reply. But now the time has changed. Actually, social media has changed everything. Now we don't need to see each other face to face. We all are in contact with our relatives, with our friends, with our loved ones who may reside far away from us only because of social media. Talking about the prevailing cultural system, if a house where both the parents are in working hands, they don't get that much time to spare with their kids. So the children may take benefits of various social media platforms to gratify any sort of movement with their loved ones, with their friends. No doubt, social media keeps us updating with what is happening out there in the world. It also gives us the opportunity to be in contact, to widen our social circle, not with the people of our country, but people from outsiders too. Earlier,
Undoubtedly, social media offers a lot of opportunities to millions of people who never had it earlier before the advent of social media. It's playing a great role in inculcating the sense of democracy by weakening the power of establishment. Social media is more interactive in nature, unlike the Doordarshan and Akashvani, which only gives us message from top to down. Rather, social media is allowing everyone to share their point of view. In short, social media really plays an integral role in making our daily activities more easier and comfortable. I would like to end my speech here with a beautiful saying of Benjamin Franklin. Tell me and I forget. Teach me and I may remember. Involve me and I learn. With this, thank you. Have a nice day. Thank you so much, Denise. We understand that social media today impacts each and every aspect of our lives. Our likes and dislikes are not, are they? They are not. They are actually ruled by the social media. Our opinions are guided, rather swayed by the social media. And the fact that it leads society in such a big way, we need to be very, very cautious. We need to understand that we should not do anything that harms us. So let's now see what our next speaker, Marzia Abano, would like to tell us something against the topic. कि हम सब जानते हैं कि सोशल मीडिया के बहुत सारे फायदे भी हैं और नुकसान भी. तो मैं सोशल मीडिया के नुकसान के ऊपर बोलना चाहूँगी. सोशल मीडिया जब ये लफ्ज़ समाज में पड़ता है तो पहली चीज़ जो मेरे जहन के पर्दों पर उभरती है वो है फेसबुक, जो कि सामाजिक मीडिया में सिर्फ फेसबुक ही नहीं ट्विटर यूट्यूब वगैरह जैसे और वेबसाइट्स भी शामिल हैं. सोशल मीडिया एक ऐसा आला है जो लोगों को इजहार राय तबादले ख्याल तस्वीर और वीडियो शेयर करने की इजाज़त देता है, जिसकी मकबूलियत में इजाफा होता जा रहा है. सोशल मीडिया में ज़्यादातर लोग फेसबुक ट्विटर यूट्यूब गूगल और इंस्टाग्राम वगैरह इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हमें ये बात हरगिज़ नहीं भूलनी चाहिए कि इन चीज़ों के फायदे हैं तो इनके नुकसान भी हैं. हम सोशल मीडिया से इस तरह जुड़ गए हैं कि अब दिन का फारिग हिस्सा इसी से वाबस्ता सरगर्मियों में गुजारते हैं. दूर रहने वाले रिश्तेदार करीब और करीब रहने वाले रिश्तेदारों से दूर होते चले जा रहे हैं. सोशल मीडिया से जहां हम अच्छे मकासिद अंजाम दे सकते हैं वहां इसके नुकसान भी मौजूद हैं. जहां सोशल मीडिया हमें वो मालूमात जहां सोशल मीडिया हमें वो मालूमात फराहम करते हैं जो दीगर न्यूज़ चैनल्स अमूमन अपने नाज़रीन को नहीं दिखाते, लेकिन इसके साथ इसका नुकसान ये है कि तहकीक से पहले ही खबर पूरी दुनिया में फैल जाती है. सोशल मीडिया के लावजा इस्तेमाल की वजह से तालिबे इल्मों का बहुत सारा वक्त ज़ाया हो रहा है, जिसके बाद आमतौर पर तालीम का खर्च होता है. फेक अकाउंट के जरिए लोगों को गुमराह किया जा रहा है. बेहयाई बेमानी नाशाइस्ता और बेहुदा जबानों का इस्तेमाल किया जा रहा है. सोशल मीडिया के ज्यादा इस्तेमाल की वजह से लोग अपने वालिदैन बहन भाइयों और अपने रिश्तेदारों को वक्त नहीं दे पाते. एक तरफ सोशल मीडिया की वजह से मगरबी ममालिक इसको जासूसी प्रोपेगेंडे के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो दूसरी तरफ इससे जहनी इखलाकी और जिस्मानी सेहत को भी नुकसान पहुंच रही है. सोशल मीडिया कनेक्ट्स अस विद द पीपल ऑल ओवर द वर्ल्ड. इट वर्क्स थ्रू इट्स वेबसाइट्स. देयर इज अ सोशल वेब नेटवर्क ऑफ वेबसाइट्स व्हिच कनेक्ट्स पीपल ऑल ओवर द वर्ल्ड. वेबसाइट्स लाइक फेसबुक ट्विटर इंस्टाग्राम एक्सेट्रा. सोशल मीडिया हैज मेनी एडवांटेजेस. It strengthens our social and cultural relation with the people all over the world. Through social media, we get opportunities for jobs, business, education, and entertainment. It builds and strengthens public opinion in favor of the burning issues of the world. It fights against violence, injustice, and illiteracy. Social media as
education, and students can contact their teachers, scholars through it. Students can also educate themselves by using social media. Through social media, we can promote our offline or online business easily. In short, social media has numberless benefits. You are always updated on the latest happening of the world through social media. Most importantly, it provides a great platform for young budding artists to showcase their talents for free. It also benefits companies who wish to promote their brands. Social media has become a hub for advertising and offers you a great opportunity for connecting with customers. So, we all use in our day-to-day life. It has become an essential part of our life. There are many social media platforms. We all use them to communicate and socialize locally as well as globally. The youngsters are among the top people who prefer using these channels to stay tuned to the latest update and to establish connection with near and dear ones. However, social media is also causing several negative impacts on school and college students. Social networking has a vital influence on the lives of youth. Just like every coin has two sides, social media has their own advantages and disadvantages. Now proceeding further, I would like to request Mr. Bashir Ahmed, sir, please come on the days and share your views with us. Thank you so much, sir. So some of the important characters which differentiate it from other form of social media, or media, we can say that one of the important aspects is that the connectivity and connectedness. Collectivity is the important factor we differentiate from other form of the social media. And another is the speed. The way it helps in disseminating information. The kind of speed at which the information can be shared through social media is very important, and in a fraction of a second we can share information. Another is clarity. Through social media we can express or intimate or disseminate information very clearly. So these are the important factors that you can share, sir. So उन्होंने ये टॉपिक जो सबसे आजकल बर्निंग इश्यूज है जो लॉकडाउन के बाद सबसे ज्यादा जो है आजकल जो है सोशल मीडिया का इस्तेमाल हुआ है. इंडिया जो है सेकंड लार्जेस्ट कंट्री है आफ्टर चाइना जो सबसे ज्यादा सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं. और ये हैरानी की बात है कि 90 करोड़ जो फोन टैबलेट और जो कंप्यूटर के जरिए जो है इंडिया में जो है सोशल मीडिया का इस्तेमाल. मुझे जो आज की टॉपिक दिया है इसके लीगल एस्पेक्ट सबसे बहुत जरूरी है कि इसकी कानूनी क्या दावपेच है, कानून से हम कैसे बच सकते हैं, क्योंकि सोशल मीडिया का बहुत इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट भी है. स्टूडेंट के लिए हम इसकी आभार भी कर रहे हैं. इससे जो हमने जो कोरोना ने जो सीखा, जो हमारे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब बैठे हुए हैं उनको पता हुआ एक मीटिंग का कॉल करने के लिए हमें करोड़ों रुपये के खर्चे होते थे. आजकल क्या है सोशल मीडिया के वेबिनार के जरिए या अलग अलग जोन के जरिए वर्चुअल मोड के जरिए हम मीटिंग्स करते हैं. जो ट्रेवलिंग्स का जो आपका एक्सपेंसेस है वहाँ पे चाय पानी, हमारे प्राइम मिनिस्टर को आप देख लीजिए पीछे चार झंडे लगा देते हैं और पूरा जो है हमारे इंडिया के हर कोने में जो है अपना जो मैसेज पहुँचा देते हैं मीटिंग्स करते हैं. इससे हमें इम्पैक्ट तो बहुत अच्छा है इसका, लेकिन सोशल मीडिया का जो है कानूनी तो तौर पर आजकल जब चल रहा है कि इससे क्या क्या कानून है. जब सोशल मीडिया आया इसमें 2000 से ज़्यादा रेवोल्यूशनरी जो सोशल मीडिया का बढ़ गया, तो हमारे कानून में इंडियन पिनल कोड ऑलरेडी है जो IPC के नाम से आप जानते हैं. उसमें बहुत से कानून है कि अब हम किसी का डाटा चोरी करके किसी का वो करें तो उसमें ऑलरेडी फोर्जरी का
प्रोविजंस ऑलरेडी इंडियन पिनल कोड में दे रखा है, और इसके बावजूद अगर किसी की कंटेंट्स में हम गलत इस्तेमाल करते हैं, किसी को कैरेक्टर के बारे में एसोसिएशन हम करते हैं, गलत बोलते हैं, उसके लिए आपको डिफामेशन का दफा 499-500 ITC में हम जो इनके खिलाफ जो है केस कर सकते हैं। लेकिन जब ये कानून उभर आया, ज्यादा बढ़ने लगा, तो हम लेजिस्लेचर ने फील किया कि इसके लिए कानून बनाना चाहिए। तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट, जो IT एक्ट के नाम से जाने जाते हैं, 2000 में ये कानून जो है बनाना पड़ा। और जब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट तो बना, उसमें कुछ प्रावधान है, लेकिन इसके बाद क्या हुआ, साइबर क्राइम ज्यादा बढ़ने लगा, लोगों की डाटा चोरी होना, फोटोग्राफी बनना, वीडियो ऐसे शेयर करते हैं, दंगे बढ़ जाते हैं, लोगों में झगड़े, क्योंकि हमारी जो कंट्री है सेंटिमेंटल हम जुड़े रहते हैं रिलीजियसली, तो हम नहीं सोचते हैं कि वीडियो आगे मुझे, मैंने जनाब SDM साहब को शेयर कर देते बिना समझे। तो कानून में ये है, अगर मैं बिना समझे, बिना देखे, या इसको बिना पढ़े अगर मैं शेयर कर, तो मैं भी सेम रिस्पॉन्सिबल, मैंने ऑफेंस भी कमिट किया, तो मैं भी उस कानून के अंदर आ जाता। तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी साइबर लॉ करके एक चैप्टर जो है 2008 में उसमें जोड़ा गया, जिसमें सेक्शन 63 से सेक्शन 79 तक जो सबसे जरूरी है, ऐसे प्रावधान जो हमारे इंडिया में स्ट्रिक्ट कानून से हम नहीं बच सकते हैं। तो उसमें क्या है, जैसे कि फोटोग्राफी आप करते हैं, डाटा चोरी करते हैं, ऐसे कंटेंट डाल देते हैं जिससे क्या हो जाते हैं, फसाद बर्पा हो जाते हैं, शहर से शहर जला देते हैं, खूनरेजी तक हो जाते हैं। तो ये सारे जो है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट में सेक्शन 63 से सेक्शन 73। जैसे कि आप लोगों को पता है, आज़ादी का अमृत महोत्सव गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक इनिशिएटिव है, जिसके तहत हम जिले कारगिल में नहीं, पूरे यूटी लद्दाख में बहुत से प्रोग्राम कर रहे थे। तो इसी सिलसिले में डिप्टी कमिश्नर साहब के डायरेक्शन पे हमारे जो लॉ ऑफिसर है जहीद साहब को भी डायरेक्शन था कि डिस्ट्रिक्ट लिटिगेशन ऑफिस से भी कोई प्रोग्राम होना चाहिए। तो इसी सिलसिले में हमने ये प्रोग्राम रखा था, तो मैं जितने भी स्टूडेंट इसमें पार्टिसिपेट किया था, ऑफिसर्स जितने भी आए थे, उन सबका शुक्रगुजार करता हूँ। और जिसने भी इस प्रोग्राम को सक्सेस करने में मदद किया, उन सबका मैं शुक्रगुजार हूँ। और आप लोगों को कहना चाहता हूँ कि ये जो आजकल सोशल मीडिया का जो इम्पेक्ट था, वडी डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि भाई इसी पे कोई टॉपिक होना चाहिए, इसके पॉजिटिविटी नेगेटिविटी लोगों को पता चलना चाहिए, सोसाइटी को बताना चलना चाहिए, तो इसी पे ही हमने ये किया था, जो कि बहुत अच्छी तरह हम लोगों ने ये किया। तो आइंदा भी इंशाल्लाह अगर कोविड के बाद अगर अच्छा रहा, तो हम इससे भी बड़ा प्लेटफॉर्म में ऐसा प्रोग्राम करेंगे। तो आप लोगों का ज़्यादा वक्त ना लेते हुए सबको शुक्रिया अदा करता हूँ। थैंक यू, बेस्ट ऑफ लक। थैंक यू सो मच सर। आई एम ग्लैड टू इनवाइट वर्किंग प्रिंसिपल मैम, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज कारगिल, टू प्लीज कम ऑन द डेज फॉर योर पॉजिटिव व्यूज एंड वैल्यूएबल थॉट्स। सो मे आई रिक्वेस्ट यू टू प्लीज टेक ओवर मैम। ऑन बिहाफ ऑफ माय स्टाफ, माय फैकल्टी एंड माय स्टूडेंट्स, एक्सटेंड माय ग्रेटिट्यूड फॉर ऑर्गेनाइजिंग टुडेस सेमिनार ऑन इन आवर इंस्टीट्यूशन बाय डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन कारगिल, व्हिच इज मार्जिन इशू टू ऑफ टुडेस वर्ल्ड। एवरीथिंg डिस्कस्ड हियर टुडे हैज हेल्प्ड each one of us to understand why and how to use social media. Social media are interactive technologies and digital channels that facilitate and create and sharing of information, ideas, interests, and other forms of expression through virtual communication. Today, the whole world is at our fingertips, all thanks to social media. As we know, COVID-19 gave the perfect example of social media can be used in each and every aspect of life. The youth is especially one of the most dominant users of social media. Finally, I'm extremely happy to invite our honorable chief guest, Mr. Santosh Sudev sir, District Magistrate Kargil, to please enlighten us more about the subject with your valuable thoughts. मेरे पहले के सारे स्पीकर्स ने
आपको बताया है कि सोशल मीडिया के पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स क्या होते हैं। मुझे लगता है कि पॉजिटिव्स से आज के ज़माने जिस हिसाब से इसका इस्तेमाल हो रहा है उसके नेगेटिव्स ज़्यादा हैं। पॉजिटिव्स में तो आ जाएगा कि आप कनेक्टेड रहते हो लोगों से, बहुत आसान है आजकल कनेक्टेड रहना। पहले टेक्स्ट मैसेजेस होते थे, पहले कॉल करना पड़ता था, आजकल व्हाट्सएप पे मैसेज कर देते हो, फोटो शेयर कर लेते हो, वीडियो शेयर कर लेते हो, वीडियो कॉल कर लेते हो अपने घर पे। करंट इवेंट्स अपडेटेड रहते हो। करंट इवेंट्स अपडेटेड रहने के लिए हमारे मीडिया के चैनल्स भी है, न्यूज़ एजेंसीज है, न्यूज़पेपर्स है, बट आजकल ये सारी चीज़ें पढ़ता नहीं है कोई। हमें चाहिए कि इंस्टेंट कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाए, एकदम अर्जेंटली कुछ मिल जाए, उसकी डेप्थ में जाने के लिए हम सोचते हैं। आजकल की जो भी हमारी यंग जनरेशन है, हमें बहुत ही शॉर्ट टर्म्स चीज़ें चाहिए सो दैट हम उसको देख के आगे बढ़ जाए। उसके डेप्थ में जाना, उसके रीजंस को देखना, उसके बारे में और इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना, ये सब नहीं देखते हैं। बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, आप सभी जानते हैं, व्हाट्सएप सबसे पॉपुलर है, फेसबुक, इंस्टाग्राम, आजकल की नई जनरेशन आप स्नैपचैट यूज़ करते हो, इंस्टाग्राम है स्नैपचैट, बिकॉज आपके माता पिता, आपके अंकल वगैरह आ गए फेसबुक पे, तो आप मूव ऑन हो गए इंस्टाग्राम पे, स्नैपचैट पे, यूट्यूब है आपके पास में। मुझे लगता है इन सब में स्पेशली जो यूथ है हमारा, जब हमारे फॉर्मेटिव ईयर्स होते हैं, स्पेशली कॉलेज डेज में, कॉलेज वाली लाइफ जो होती है हमारी ज़िंदगी को डिसाइड करती है आगे जाके हम क्या करेंगे। इस टाइम पे आप जो इन्वेस्टमेंट करोगे अपने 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 ऊपर, अपने आप पे, वही आपको आगे जाके रिटर्न्स देगा। इस टाइम पे हमें नहीं चाहिए कि इंस्टाग्राम पे आप 3 घंटे बस फोटो और वीडियो स्टोरीज देखते रह रहे हो, रील्स देखते रह रहे हो, फेसबुक पे स्टोरीज देखते रह रहे हो, व्हाट्सएप पे मैसेजेस कर रहे हो। इन सारी चीज़ों में टाइम और वक्त अपना ज़ाया नहीं करना चाहिए मुझे लगता है। मैं मेरा बताऊंगा, प्रिपरेशन के टाइम पे ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन चाहिए होता है। जब भी आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करोगे, उस टाइम पे अगर आप सोशल मीडिया यूज़ करते हो तो आपका कॉन्सेंट्रेशन जो है वो नहीं रहेगा जितना होना चाहिए, बिकॉज आपको चीज़ें डेप्थ में समझनी होती है। और अगर आपका कॉन्सेंट्रेशन नहीं रहेगा, वो चीज़ आपको याद नहीं रहेगी, और आप फिर उसको एक तो याद नहीं रहेगी तो आप उसको रिप्रोड्यूस नहीं कर पाओगे, या फिर बाद में आप उसको इस्तेमाल नहीं कर पाओगे अपने एग्जाम के टाइम पे या बाकी सारी चीज़ों के टाइम पे। तो मेरे टाइम पे मैं ऑब्वियसली 2 फोन थे मेरे पास, छोटा फोन था नोकिया 1200 जो दिन भर हम यूज़ करते थे, और शाम को जाके अगर कोई वीडियो चाहिए मुझे और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए किसी सब्जेक्ट के बारे में, तो उसके लिए मैं अपना दूसरा फोन यूज़ करता था। आज के टाइम पे स्पेशली कोविड पैंडेमिक में इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ा है, बिकॉज हमने देखा है कि स्कूल बंद थे, कॉलेज बंद थे, आना जाना बंद था जब फर्स्ट लॉकडाउन लगा था उस टाइम पे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल बढ़ गया, घर पे रहकर बंदा करेगा भी क्या, तो लोग मोबाइल पे लग जाते थे। बट मुझे लगता है धीरे धीरे जैसे नॉर्मलसी बढ़ेगी, आपको इससे इस एडिक्शन से दूर जाना चाहिए। किसी भी चीज़ का एडिक्शन बहुत बुरा होता है, किसी भी चीज़ का नशा बहुत बुरा होता है, और बहुत सारी स्टडीज़ बताती है कि सोशल मीडिया का भी एडिक्शन वैसा ही है जैसा ड्रग्स का होता है, अल्कोहल का एडिक्शन होता है। आप छोड़ नहीं पाते, बहुत बार आप देखते हो कि कोई मैसेज आपको नहीं आता है, नोटिफिकेशन नहीं आता है, फिर भी आप मोबाइल उठा के देखोगे यार मुझे किसी का मैसेज तो नहीं आया है। सबके साथ होता है, मेरे साथ भी होता था जब मैं एडिक्टेड था इस चीज़ को। तो मुझे लगता है कि ये एडिक्शन नहीं होना चाहिए आपको। अगर आप उसका पॉजिटिवली अगर कोई यूज़ करते हो, फॉर एग्जाम्पल क्लासेस के लिए कोई यूज़ कर रहा है, या नोट शेयर करने के लिए यूज़ कर रहा है, या आपको किसी को मैसेज करना है, इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है, उसके लिए ठीक है, बट उस चीज़ से एडिक्टेड मत रहो। बिकॉज अगर इन ईयर्स में आप एडिक्टिव रहोगे, इन ईयर्स में आपके जो फॉर्मेटिव ईयर्स, इसमें अगर आप अपने ऊपर टाइम नहीं दोगे तो आगे जाके आपको दिक्कत होगी बहुत ज़्यादा। तो सोशल मीडिया यूज़ कीजिए, बट ऐसा ना कि एडिक्शन होकर उसके पीछे ही पड़ जाए आप लोग। हम देखते हैं कि सबसे ज़्यादा टाइम बर्बाद होता है हमारा, साथ में एनर्जी बर्बाद होती है। हम इंस्टाग्राम उठा लेते हैं, स्टोरीज देख लेते, कितना टाइम हो जाता है, रील्स देखते तो पता ही नहीं चलता, 2-2.5 घंटे हो जाते हैं। आपकी एनर्जी इसमें वेस्ट हो जाती है, आपकी आंखें दर्द करेगी जब आप 2-2.5 घंटे फोन पर उठाओगे तो, और फिर आप उसको ना पढ़ पाते हो ना कुछ कर पाते हो, आप छोड़ देते हो सारी चीज़ें करना। हम देखते हैं जो भी बड़े लोग बने हैं वो बातें करते हैं रिटर्न्स की, आप जितना इन्वेस्टमेंट करोगे उसके ऊपर आपको रिटर्न आना चाहिए। इस चीज़ का रिटर्न आपका 0 से भी नीचे है, निगेटिव में रिटर्न जाता है, बिकॉज आप अपना टाइम बर्बाद कर रहे हो, आप अपनी खुद की एनर्जी बर्बाद कर रहे हो। आपको बहुत बार होता है कि आप देखते हो, बार बार चेक करते हो मुझे कितने लाइक्स आ गए, कितने कमेंट्स आ गए, कितने लोगों ने शेयर कर लिया। अगर कम होता है तो आपको डिप्रेशन होता है, यार इसको तो ज़्यादा लाइक्स आ गए, मुझे कम लाइक्स आ गए। आपको खुद का वक्त ज़्यादा होता है, डिप्रेशन हो जाता है, एंग्जाइटी होती है, स्पेशली जो हमारी यंगर जनरेशन में एंग्जाइटी के बहुत ज़्यादा इशूज़ हो रहे हैं। उन सारी चीज़ों से बचने के लिए आपको चाहिए कि इसका इस्तेमाल जितना ज़्यादा कम किया जाए उतना ज़्यादा अच्छा है आपके लिए। आप बुक्स रीड कीजिए। आजकल मैं देखता हूँ यूथ जो है बहुत कम रीडिंग पर फोकस करते हैं, और आप जितने भी बड़े लोग बन गए हैं, APJ अब्दुल कलाम से लेकर डॉक्टर अम्बेडकर से लेकर बिल गेट्स से लेकर बाकी सबको देख लो, सब लोग रिकमेंड करते हैं कि बुक्स आपको जितना ज़्यादा सिखाती है उतना ज़्यादा कोई नहीं सिखा सकता। Thank you so much, sir. These were really the words of encouragement for all of us. Thank you so much. So this was really, really motivation for all of us. Thank you so much. Now I would like to invite
our chief guest again to please come here for the distribution of the mementos among the participants. Thank you so much, sir. एडवोकेट जाहिद साहब मेरे साथ जुड़ेंगे, इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे आज के ओवरऑल इस प्रोग्राम के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम हुसैन साहब। सबसे पहले तो लिगिटेशन डिपार्टमेंट द्वारा जो प्रोग्राम ऑर्गेनाइज की, सर थोड़ा बहुत ब्रीफ करोगे आज के इस प्रोग्राम के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिस्ट्रिक्ट लिटिगेशन ऑफिस कारगिल हुसैन साहब, क्योंकि डी सी साहब के बार बार तसव्वुर पे, रिक्वेस्ट पे कि एक सोशल मीडिया एक बर्निंग इशू है, इसके ऊपर हमें एक सेमिनार कंडक्ट करना है, तो डिस्ट्रिक्ट लिटिगेशन ऑफिस कारगिल ने एक इनिशिएटिव लेते हुए कि सोशल मीडिया एक बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म जिसका यूजेस भी हो रहा है, मिसयूज भी हो रहा है, और इसके इम्पैक्ट्स पे एक सेमिनार कंडक्ट करने की बहुत अशद ज़रूरत थी। तो इस इनिशिएटिव को आगे बढ़ाते हुए डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट डिप्टी कमिश्नर के ऑर्डर पर हमने ये इनिशिएटिव लेते हुए इस सेमिनार को हेल्ड किया। सर ये आप जानते हैं कि सोशल मीडिया के बहुत सारे इम्पैक्ट्स हैं सर, तो इसका खासकर यूथ ज़्यादातर सोशल मीडिया को यूज़ करते हैं, जिसका नेगेटिव इम्पैक्ट्स की तरफ हमारे यूथ रागिब हो रहे थे, जिस वजह से हमने इस सेमिनार को डिग्री कॉलेज कारगिल में हेल्ड करने का हमारा मकसद था कि हम यूथ्स को अवेयर करने चाहते थे कि इसके पॉजिटिव और नेगेटिव इम्पैक्ट्स क्या हैं। और जहाँ तक इस इनिशिएटिव को लेने का सवाल है, क्योंकि आपको पता है कोविड 19 के पेंडेमिक के बाद हम फिज़िकली बहुत मुश्किल से इस प्लेटफॉर्म पे आए हुए हैं, क्योंकि इस कोविड 19 के दौरान भी बहुत सारे सोशल मीडिया के मिसयूज़ हो रहे थे। और आपको पता है रिसेंटली हमारे कारगिल डिस्ट्रिक्ट के अंदर भी बहुत सारे सोशल मीडिया के मिसयूज़ की वजह से बहुत सारे कंप्लेंट्स, बहुत सारे एफआईआर्स रिसेंटली आप मीडिया में देखते हो कि जिसकी मिसयूज़ की वजह से बहुत सारे
स्टूडेंट्स का, बहुत सारे यंग जनरेशन का करियर जो है स्टेक पे है। और अभी हमने रिसेंटली, आप अगर देखें तो रिसेंटली हमारा जो जिससे कम्युनिटी में हमारा कम्युनल एक हारमोनी बना हुआ है बिटवीन मुस्लिम्स एंड बुद्धिस्ट, उस हारमोनी को भी ठेस पहुंचाने की कोशिश किया गया, जिसका हम एक माध्यम देखते हैं, एक सोर्स देखते हैं, इसका रीजनिंग देखते हैं तो सोशल मीडिया ही इसका एक रीजनिंग होता है, जिसकी इन्वेस्टिगेशन अभी इनिशियल स्टेज पे है और जिसके अगेंस्ट 4 या 2 जुवेनाइल जहाँ तक मेरे नॉलेज में है उनको बुक किया गया है। इसके अलावा इनके 3-4 साथी हैं जिसको पुलिस ने अंडर पेस्को एक्ट इनको बुक करके इनमें इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। सर, आने वाले दिनों में जिस तरह आज डिग्री कॉलेज करगिल पे की, तो आने वाले दिनों में ब्लॉक लेवल पे या स्कूल लेवल पे ऐसे प्रोग्राम की असर ज़रूरत है, तो इसमें आपका डिपार्टमेंट आइंदा आने वाले दिनों को कैसे देखते हैं? आने वाले दिनों में इंशाल्लाह हुसैन साहब, अल्लाह ताला ने साथ दिया तो हम इसको और भी, जैसे कि हमारे शमीम साहब ने भी आपको पहले अपने एड्रेस में कहा कि हम इसको इससे भी बड़े प्लेटफॉर्म पे करने की कोशिश करेंगे, स्कूल लेवल पे भी, ब्लॉक लेवल पे भी, और इसको ज़्यादा से ज़्यादा अवेयर करने की ज़रूरत है, क्योंकि सोशल मीडिया एक बर्निंग इशू है। इस बर्निंग इशू को जब तक हम यूथ्स में, जब तक हम हर स्फीयर के लोगों में इसको, लोगों का अवेयर नहीं करेंगे, तो हमारा मुझे लगता है कि डिपार्टमेंट का जो एक मोटो है, एक मकसद है, वो पूरा नहीं होगा। और जब तक हम इस सोशल मीडिया को एक सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म को लोगों तक समझाने के लिए एक माध्यम नहीं बनेंगे, तो मुझे लगता है कि हमारा डिपार्टमेंट एक रोल अहम अदा कर सकता है। तो इसमें एक डिपार्टमेंट के लिहाज से मैं कहूँगा कि हमारे डिपार्टमेंट एक इनिशिएटिव अगर ले तो हमारे लोग और भी अवेयर हो सकते हैं, और स्टूडेंट के माध्यम से, यंग जनरेशन के माध्यम से, यूथ के माध्यम से लोगों में अवेयरनेस और भी ज़्यादा से ज़्यादा फैल सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, हमारे साथ जुड़े थे एडवोकेट जाहिद साहब, हमारे साथ जुड़े थे ओवरऑल आज के इस प्रोग्राम के हवाले से, जो सोशल मीडिया नेगेटिव और पॉजिटिव आस्पेक्ट के हवाले से जो सेमिनार आज यहाँ मुनाकिद की गई। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आज के इस प्रोग्राम के हवाले से सोशल मीडिया इम्पैक्ट, पॉजिटिव एंड नेगेटिव आस्पेक्ट्स को लेकर थोड़ा बहुत आप ब्रीफ करोगे, और आप एज ए यूथ, आप भी एक यूथ हो, तो आप किस तरह देखते हो ऐसे प्रोग्राम्स को, क्योंकि आज के डेट में तो हमारे जितने भी यूथ हैं सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव है। जी जाहिर, बिल्कुल सही बात है। अगर हम बात कर लें सोशल मीडिया की, तो इस पैंडमिक चीज़ को अगर हम नज़र में रखते हुए देखते हैं, तो बहुत सारे जो है यूज़र अब बढ़ चुके हैं सोशल मीडिया पे, क्योंकि ऑफिसेज बंद हो गए हैं, कॉलेजेस वगैरह बंद हो गए हैं, तो हमें जो है बाहर भी जाना बंद हो गए, तो लोग जो है इस चीज़ को काफ़ी यूज़ कर रहे हैं। और पार्टिकुलरली यूथ की बात कर ले तो वो ज़्यादातर, उनकी जो है अगर देखा जाए तो वो ज़्यादा टाइम जो है इस पे वेस्ट कर रहे हैं, रादर जितना कि उनको अपने स्टडीज़ को लेके देना चाहिए। मैं खुद को भी ब्लेम करती हूँ, ये नहीं कि मैं बहुत पढ़ती हूँ, तो ऐसी चीज़ें होती है। अगर हमारे टीचर अगर हमें पढ़ा रहे हैं तो हमारे माइंड में ये होता है कि हाँ मैंने वो पोस्ट किया था इंस्टाग्राम पर, कितने लाइक्स आए होंगे, जबकि लेक्चर चल रहा होता है। तो ये चीज़ें बहुत कॉमन हो रहा है। तो इस चीज़ के रिगार्डिंग आज हमारे यहाँ पे एक वेबिनार सेमिनार रखा हुआ था। जी जी, तो कनीस किस तरह सजेस्ट करोगे कंसर्न को, ज़िला इंतज़ामिया को, हमारे लॉ डिपार्टमेंट को, कि आने वाले दिनों में बड़े बड़े पैमाने पे और भी अच्छे पैमाने पे, ब्लॉक लेवल पे, स्कूल लेवल पे और भी कॉलेजेस है, कि ऐसे प्रोग्राम जो है वो मुनाकिद की जाए, क्योंकि अभी भी मुझे पता है कि बहुत सारे यूथ को पता नहीं कि इसके नेगेटिव इम्पैक्ट किन रहे, और आपको ये भी पता है कि बहुत सारे लोग जेल भी जा चुके हैं। जी बिल्कुल, जैसे कि आज हमारे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट सर ने कहा कि उनके इतने इंस्पायरेशन स्पीच को देख के हमें भी ये लगा कि हाँ सोशल मीडिया एक ऐसी चीज़ है, जब उसकी एडिक्शन हो जाती है तो ये एक नशे के बराबर ही है। जिस लाइक हम नशे से दूर नहीं हो पाते, उसी तरह अगर हम किसी चीज़ के ग्रेजुअली अगर हम एडिक्ट हो जाते हैं तो उससे दूर होना बहुत डिफ़िकल्ट होती है। तो आज के प्रोग्राम में हमने इतने सारी चीज़ें, इतने सारे एक्सपर्ट ने हमें कहा, तो इसका काफ़ी इम्पैक्ट रहा पार्टिकुलरली यूथ्स को। तो मैं ये अपील करूँगी अगर ऐसे और प्रोग्राम्स अगर प्राइमरी लेवल, सेकेंडरी लेवल, क्योंकि हमें पता है गवर्नमेंट ने टैबलेट्स तो सबको डिस्ट्रीब्यूट कर लिए हैं, तो नॉट ओनली कॉलेज स्टूडेंट्स बट पार्टिकुलरली प्राइमरी और मिडिल प्राइमरी या सेकेंडरी लेवल के स्टूडेंट्स को भी ये अवेयरनेस होनी चाहिए कि कितने घंटे आप अगर इंस्टाग्राम पे दे रहे हो तो उसका आउटपुट क्या मिल रहा है। तो ऐसी चीज़ें वहाँ पे भी जो है ऐसे प्रोग्राम्स होना बहुत ज़रूरी है। चलते चलते आखिरी सवाल कनीस, इसी से रिलेटेड आपके पास कोई पोएम होगा जो हमारे दर्शकों को, आप अभी लाइव हो गुलिस्तान JK247 कारगिल टुडे पे, और मैं आपसे एक मैसेज लेना चाहता हूँ चलते चलते, अगर इससे रिलेटेड नहीं है तो यूथ से रिलेटेड या सोसाइटी से रिलेटेड 2 लाइन पोएम आपसे सुनना चाहता हूँ, क्योंकि इससे पहले जो आपका इंटरव्यू था काफ़ी पॉपुलर रहा था आपका इंटरव्यू, काफ़ी हिट्स भी मिले थे।
सो आई एम नॉट रिकॉलिंग एट यूथ के रिगार्डिंग भी मेरे को कोई नहीं है, बट मेरे को एक पता है सोसाइटी रिलेटेड माहौल से जो भी हो, एक एक लाइन कुछ भी पता नहीं किसी ने लिखा हुआ था, तो ये दो लाइन तो पता नहीं मुझे किसका है। शुख शुख चिक्स भी तुक पांगा दुख पेक बसे खरग छिमे का मर पेक बसे, तो ये तो वहाँ पे था। देन आई एडिट दिस शुख शुख चिक्स भी तुक पांगा दुख पेक बसे खरग छिमे का मर पेक बसे यरी दीदा लायों तुक पांगा गट पेक बसे खुरे शुख शुख पोंगा छत पेक बसे यंग यों माथोंग माना ना सु बसे ग्लब नल ललेप तुक शंग पेक बसे खुरे शोख शोख पोंगा तत पेक बसे। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया कनीश, बहुत बहुत शुक्रिया। तो दर्शकों, हमारे साथ कनीश फातिमा जुड़े थे, हमारे साथ आज स्पीकर भी थे सेमिनार के दौरान। और मैंने आपको पहले भी वजाहत की, कनीश फातिमा अपकमिंग एक बड़ी एक पॉइंट भी हो और साथ साथ एक ब्रिलियंट स्टूडेंट भी हो। डिग्री कॉलेज करगिल के जितने भी प्रोग्राम है कनीश फातिमा का, उसमें 100% पार्टिसिपेशन जो है वो उसमें। तो मेरे साथ फैज़ अन्नास मेरे साथ जुड़ेंगे, आज के होस्ट भी थे। तो फैज़ा, सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैम, सबसे पहले तो आज के इस प्रोग्राम को आप किस तरह देखते हैं, क्योंकि हमें भी बखूबी इलम है कि यूथ जो है काफ़ी, अब तो 80% 90% यूथ जो है अब सोशल मीडिया में इन्वॉल्व है। अब सोशल मीडिया के बग़ैर बिल्कुल काम कुछ हो भी नहीं रहा, आपको सब कुछ पता है। तो एज ए यूथ, आप भी एक यूथ हो, आप भी एक बडिंग एक इसमें आ रहे हो, तो ओवरऑल आप किस तरह देखते हो, फिर उसके बाद हम प्रोग्राम की तरफ आएंगे। थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो जैसे कि अभी यहाँ पे जो इवेंट हुआ है, इट्स रिगार्डिंग द इम्पैक्ट्स, पॉजिटिव एंड नेगेटिव इम्पैक्ट्स ऑफ सोशल मीडिया। हमें पता है आज के टाइम पे ऑल ओवर द वर्ल्ड, वर्ल्ड वाइड सोशल मीडिया के बिना कुछ भी पॉसिबल नहीं है, दैट वी नो। लेकिन उसके साथ ये भी है कि सोशल मीडिया का एक हैंड पे कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट्स हैं, कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट्स भी हैं। हमारे पास अभी हमारे यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट संतोष सुखदेव सर आए थे, तो उन्हें बहुत ही अच्छे से जो इनकरेजमेंट इनकरेजिंग वर्ड्स थे उनके, काफ़ी मोटिवेशनल बात उन्होंने कही हम सब के लिए। एंड इट वॉज़ कि हम किस तरीके से सोशल मीडिया को एक पॉजिटिव वे में ले सकते हैं, जिस तरह से सोशल मीडिया जो है उसकी पॉजिटिविटी फ्लरिश करे और ब्लॉसम्स हो, तो इस हिसाब से हमने काफ़ी कुछ सीखा। अभी के टाइम पे इस इशू को जो लिया है डिस्ट्रिक्ट लिटिगेशन ऑफिस की तरफ से ये सेमिनार था, मैं उनके भी बहुत ज़्यादा थैंकफुल हूँ कि एक एज अ यूथ हम लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है इस चीज़ को जानना, इसको समझना। एक गाइडेंस बहुत इम्पॉर्टेंट है इस टाइम पर कि एक टीनेज होती है, एक यूथ होती है, इस एज में एक गाइडेंस बहुत ज़रूरी होती है, एक सही गाइडेंस। उसके लिए एक अवेयरनेस प्रोग्राम, इस तरह हम उसमें पार्टिसिपेट करते हैं तो हमें काफ़ी कुछ जानने को मिलता है। Yes. ये क्वेश्चन आपसे जानना चाहता हूँ कि आप एक यूथ हो, मैंने आपको पहले भी फरमाया कि कंसर्न को, यानी कि ज़िला इंतजामिया को, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को और लॉ डिपार्टमेंट को किस तरह से आप एज ए यूथ सजेस्ट करोगे कि आने वाले दिनों में बड़े से बड़े पैमाने पे, ब्लॉक लेवल पे, स्कूल लेवल पे और भी कॉलेज से उस लेवल पे ऐसे प्रोग्राम अवेयरनेस वगैरह करता रहे, ताकि यूथ में एक जागृति आए और वे लोग समझे कि इसके नुकसान कितने और इसके कितने फ़ायदे भी हैं सोशल मीडिया के। किस तरह से आप एज ए यूथ सजेस्ट करोगे ज़िला इंतजामिया? सर, एडमिनिस्ट्रेशन को एज अ यूथ मैं यही सजेस्ट करूँगी कि जैसे आज हमने कितना कुछ सीखा है सोशल मीडिया से रिगार्डिंग, और हमें पता है कि दिस इज़ समथिंग जिससे हम वी कांट रन अवे फ्रॉम सोशल मीडिया, वी कांट रन अवे फ्रॉम टेक्नोलॉजी, तो हम इसे भाग नहीं सकते। सो एज अ यूथ मैं यही सजेस्ट करूँगी कि जैसे आज हमारे लिए एक अवेयरनेस प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया है, उसी तरह एडमिनिस्ट्रेशन जो हमारे अभी हमारे जो प्राइमरी स्कूल्स हैं, हमारे जो हायर सेकेंडरीज हैं, ये सभी इंस्टीट्यूशन के लिए में भी इस तरीके के इवेंट्स ऑर्गेनाइज किए जाएं, जहां पे जो स्टूडेंट्स हैं वो अवेयर हो इस तरह के चीज़ों को लेकर। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। तो दर्शकों, हमारे साथ जुड़े थे फैज़ अन्नास, हमारे साथ जुड़े थे अपने राय मशवरे जो है। तो आने वाले दिनों में जिला इंतजामिया द्वारा बड़े काफ़ी हाई पैमाने पर कोई प्रोग्राम ऑर्गेनाइज हो रहे थे, लेकिन उसमें यूथ जो है सबसे सामने दिखाना है, स्पीच में काफ़ी इंगेज हो रहे हैं सोशल मीडिया पर, तो जिला इंतजामिया की जानब आने वाले दिनों में। जी, जैसा कि आज आपने देखा डिस्ट्रिक्ट लिटिगेशन ऑफिसर की तरफ से गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज कारगिल में पॉजिटिव एंड नेगेटिव इंपैक्ट्स ऑफ सोशल मीडिया पे एक सेमिनार टाइप ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसमें स्टूडेंट्स ने भी पार्टिसिपेट किया, हमारे लीगल एक एडवोकेट है काश साहब, उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया और इसके बारे में चर्चा हुई कि पॉजिटिव और नेगेटिव इंपैक्ट्स क्या है सोशल मीडिया के, और बच्चों को इसमें अपने भलाई के लिए, अपने ग्रोथ के लिए कैसे इसको इस्तेमाल करना चाहिए। दूसरी बात, जैसे आपने पूछा कि आने वाले समय में हम क्या क्या करने वाले हैं, एक तो एक बड़े पैमाने हम करियर काउंसलिंग का प्रोग्राम करने वाले हैं, बीच में कोविड की वजह से हम नहीं कर पाए, बट वो करेंगे सो दैट हमारे बच्चों को पता चले कि आगे अपॉर्चुनिटीज़ क्या क्या है, एग्ज़ाम्स क्या क्या होती है, उसके लिए कैसे तैयारी करना है, तो हम बड़े स्केल पर ऑर्गेनाइज़ करने जा रहे हैं। सेकेंड, हम एक सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं मीडिया के साथ में मिलकर कि हमारे गवर्नमेंट स्कीम्स क्या क्या है,
हमें पता है कि बहुत कम अवेयरनेस है इनके बारे में, हमको पता नहीं है चीज़ों के बारे में, क्या स्कीम्स होती है, उसकी क्या रिक्वायरमेंट्स है, उसको कैसे अवेल करना है। तो हम इसके लिए एक सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं जिसमें मैं ही बताऊंगा सारी स्कीम्स के बारे में, सो दैट लोगों तक, आवाम तक ये बात पहुंचे और वो हर स्कीम का, जो सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है, उसका लाभ उठा सके। सर, सोशल मीडिया का आजकल बहुत मिसयूज़ हो रहा है, खासकर बहुत सारे यूथ इसमें एंगेज होकर गलत काम कर रहे हैं, तो ऐसे में डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से कुछ उस पर एक्शन लिया जाएगा? जी, आईटी एक्ट में प्रोविजंस है, अगर कोई मिस इन्फॉर्मेशन फैलाता है तो उस पर हम कार्रवाई कर सकते हैं। तो वो पुलिस देखती है कि वो मिस इन्फॉर्मेशन है क्या, उसी जैसे कुछ इम्पैक्ट हो रहा है क्या सोसाइटी में, नेगेटिव इम्पैक्ट जो है, उस हिसाब से वो अलग अलग केसेस में केस बाय केस बेसिस पे कार्रवाई करती है। फॉर मोर अपडेट्स सब्सक्राइब टू आवर चैनल कारगिल टुडे, क्लिक द शो लिंक्स एंड एंजॉय वॉचिंग द वीडियोस, लाइक अस ऑन फेसबुक and follow us on Instagram. Keep watching Kargil Today. Keep enjoying Kargil Today. The only voice of Kargil Ladakh.